गांव के एक कोने में रहता था ब्रूनो, एक बूढ़ा मगर दिल से जवान कुत्ता। वो आरव का सबसे अच्छा दोस्त था। हर सुबह उसके साथ दौड़ता, हर रात उसके पास सोता। लेकिन आज सुबह कुछ अलग था। सब कुछ शांत था, बहुत शांत। ब्रूनो उठा, आरव का हाथ चूमा और चल पड़ा अपनी आखिरी सैर पर। वो झील पर गया जहाँ कभी दोनों ने धूप सेंकी थी, स्कूल के बाहर जहाँ बच्चों ने उसे प्यार दिया था, और आखिर में पहुँचा उस पुराने बरगद के पास जहाँ एक बार आरव ने प्यार से उसका नाम लिखा था। ब्रूनो लेट गया, आंखें बंद की और हमेशा के लिए सो गया। कभी कभी बिना कुछ कहे एक दोस्त अलविदा कह जाता है।